बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम सर्दियों की मुनासबत से और ये जो सीज़न चल रहा है खांसी का और नज़ला ज़ुकाम फ्लू का, तो उसके लिए मैं आपको एक बड़ा ही गोल्डन खूबसूरत से कलर वाला एक यूनिक सा कहवा बताऊंगी। जितना आपको रिक्वायर्ड आप बनाएं। मैंने ये एक गिलास पानी का लिया है। पानी गर्म करने रख दिया। अब इसमें मैं एक डालूंगी, ऊपर करो। ये एक क्लॉव लहसुन का, अभी फ्लेम फुल है। और ये आधी इंच का टुकड़ा मैंने काट लिया जूलिन में, छोटा छोटा रफली काट लें आप। अदरक का, और ये है हल्दी फ्रेश, आप चाहें तो पिसी हुई भी डाल सकते हैं। इसको हम 2 से 3 जोश देंगे। कुछ आ चुके हैं। और ये 1 पिंच, ये जो हम ब्लैक टी पीते हैं चाय वाली आम अपनी रेगुलर। अब ये इसका ट्विस्ट है कि इसको हमने पकाना नहीं है, जिस करके इसको लिड लगा दें। इम्पोर्टेंट बात ये कि ये अपना पानी ज़ाया नहीं करना। जो लिड लगाएं आप वो धुला हुआ हो। ये स्टीम का सारा इसका हो गया। अब स्टीम सारी हो गई है इसकी, बंद करो। ये जी हमारा ये गोल्डन कहवा तैयार हो गया। आप इसको लीमू के साथ सर्व करें। ये सर्दियों के लिए बहुत बेहतरीन है ये आप। और हम नज़ला ज़ुकाम, मेरा भी गला ख़राब हुआ हुआ है, तो फिर ऐसी चीज़ों टोटकों से ही काम चल रहा है। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। इजाज़त है मुझे। अल्लाह हाफ़िज़। ये शावरी प्याली कहवा, खूबसूरत सुनहरी रंग का कहवा, आजमाएं और दुआएं दें। इसमें आपने कोई शुगर, कोई गुड़, कोई शहद ऐड नहीं करना, जस्ट एज इट लेना है। बहुत ही प्लेजेंट इसका टेस्ट है। मज़ीद एडिशन किसी चीज़ का नहीं होना चाहिए। तो उम्मीद है कि आपको ये बहुत बेनिफिट देगा। अगेन जी, अल्लाह हाफ़िज़।